क्या कंप्लेंट क्या है? पेट में दर्द होता है, पेट में दर्द होता है। कब से हो रहा है ये? हफ्ता भर से जाता ही होगी। शराब पीछे है? नहीं, शराब तो कोई नशा, कोई नशा? कोई नशा, खाके खाएंगे, खाके नशा खेलने का खाके खाएंगे। है? तुमको जॉन्डिस वगैरह है जी? तेल मसाला नहीं खाना ठीक है। और भी एक महीना खाओ किसके बाद जांच कराना है ना, और बिलोरिन बढ़ गया है अभी से, ठीक है। दवा दीजिए, बीपी का दवा दीजिए। बीपी चेक करा लीजिए। लेकिन इस पर एरर है, वो बैंक हो गया। चलो।